जंगल के तालाब के किनारे एक चिंतित बंदर झिझकता है। उसकी छोटी भौहें चिंता में सिकुड़ी हुई हैं। वह पानी को देखता है। उसकी आंखें उसके सामने की चुनौती की विशालता को दर्शाती हैं। एक हिचकिचाते हुए कदम के साथ वह तालाब में प्रवेश करता है, फिर रुक जाता है। डर उसके छोटे से रूप को जकड़ लेता है। जलती धूप में एक मगरमच्छ तालाब में तैरता है। उसकी आंखें एक परेशान बंदर पर टिकी हैं। डरो मत दोस्त, मेरी पीठ पर चढ़ो, मैं तुम्हें पार ले जाऊंगा, मगरमच्छ कहता है। संकोच से बंदर स्वीकार करता है। सावधानी से मगरमच्छ की पीठ पर चढ़ता है। विश्वास की छलांग। मगरमच्छ पानी में तैरता है, बंदर को अपनी पीठ पर स्थिर रूप से ले जाता है। बंदर राहत महसूस करते हुए हार्दिक आभार व्यक्त करता है। धन्यवाद मगरमच्छ, तुम एक सच्चे दोस्त हो। मगरमच्छ जवाब देता है, यह मेरी खुशी थी। अब हम दोस्त हैं, एक वास्तविक मुस्कान के साथ।